जुकाम खांसी, क्या आपको जुकाम खांसी है? दवा से पहले यह 4 आयुर्वेदिक देगा झटपट आराम। बस वीडियो को सेव करके लाइक जरूर करें। आयुर्वेद के अनुसार जुकाम खांसी कफ दोष बिगड़ने और रोग प्रतिरोधक क्षमता घटने से होती है। आराम के लिए अदरक, तुलसी और काली मिर्च को गर्म पानी में काढ़ा बनाकर दिन में 2 बार पिए। हल्दी वाला दूध रात को सोने से पहले दे, यह सूजन और खराश को कम करता है। भाप में पुदीना या अजवाइन डालकर 5 मिनट स्टीम ले, गर्म पानी में गरारे करें, यह गले की खराश को दूर करता है। इन उपायों से शरीर प्राकृतिक रूप से मजबूत होगी और जुकाम खांसी जल्दी ठीक होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक जरूर करें और इस वीडियो को अपने दोस्तों और परिवार के साथ जरूर शेयर करें ताकि और लोग भी इसका फायदा उठा सके।